भाई यहाँ पे बहुत मजा आने वाला है यार, बस देखो आप। दिखाई नहीं देता। देखिए भैया, यहाँ पर आपकी गलती है। रोड पे कौन डांस करता है? ये साइड में कीजिए। हाँ, यहाँ पे डांस कर सकते हैं। आगे है बरसात, पीछे है अब बताओ, अब किसकी गलती है? यहाँ पर भी आपका गलती है। ये भी कोई डांस करने की जगह है?